हेलो दोस्तों, तो स्वागत है हमारे धर्मजीत टेक्निकल में। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, साथ ही साथ बेल को बजा दीजिएगा ताकि आपको नए नए नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज हम सीखेंगे कि किसी भी मोबाइल में रिंगटोन कैसे सेट करते हैं। तो सिंपली हम अपनी सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे एक साउंड और वाइब्रेट का आ जाएगा। यहाँ पे ऑप्शन साउंड और वाइब्रेट ऑप्शन पे टाइप करेंगे। टाइप करने के बाद यहाँ पे आपको फ़ोन रिंगटोन दिखा रहा होगा, मैसेज रिसीव का, कैलेंडर का, डिफ़ॉल्ट का। ये चारों मैं बताऊंगा, चारों पे रिंगटोन कैसे सेव करते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं फ़ोन रिंगटोन को स्टार्ट कर देता हूँ। तो मेरा यहाँ पे फर्स्ट सिम का, सेकंड सिम का, दोनों सिम का दिखा रहा है। यहाँ पे सिंगल सिम सेटिंग, यानी कि एक ही टोन आप दोनों सिम पे बजाना चाहते हैं। तो सिंपली दोस्तों यहाँ पे आप अपने फर्स्ट सिम में जाइएगा। सिम में जाने के बाद यहाँ पे देखिए चूज, यहाँ पे दो ऑप्शन मिलते हैं, चूज ऑनलाइन रिंगटोन का, चूज लोकल रिंगटोन का, नन का। यहाँ पे जो आप ऑनलाइन डाउनलोड किए होंगे रिंगटोन वो आप सेट कर सकते हैं। यहाँ पे आपके जो मोबाइल में सॉन्ग होगा, हिंदी सॉन्ग, भोजपुरी सॉन्ग, जो भी होगा वो आप कर सकते हैं। यहाँ पे आप जो मोबाइल का सिस्टम रिंगटोन होता है वो है, तो आप तीनों में से जो मर्जी होगा कनेक्ट कर सकते हैं। तो सिंपली मैं देखिए यहाँ पे ऑनलाइन पे टाइप करता हूँ, तो मेरा डाटा भी नहीं है तो नहीं शो कर रहा है। उसके बाद जो रिंगटोन पे टाइप किया तो देखिए यहाँ फाइल मैनेजर का, रिकॉर्ड का, ऑडियो फाइल का, म्यूजिक का सारे ऑप्शन आ रहे हैं। तो अगर आप रिकॉर्ड करके रिकॉर्डर का है तो ये यूज़ कर सकते हैं। ऑडियो फाइल का है तो ये यूज कर सकते हैं। फाइल मैनेजर का है तो ये यूज कर सकते हैं। म्यूजिक का है ये भी कर सकते हैं। तो सिंपली देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए सारे ऑप्शंस आ गए। तो देखिए मैं एक सॉन्ग चला के बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे सॉन्ग जो है चल रहा है। मैं ईयरफोन लगाया हूँ इसलिए सुनाई नहीं देगा। तो सिंपली आप ऐसे ही कनेक्ट करके, बल्कि करके आप अपना फ़ोन जो है रिंगटोन चेंज कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे लोकल में बता दिया। तो मैं देखिए यहाँ पे सिस्टम में बता देता हूँ। अगर आप नन कर दीजिएगा तो कोई भी रिंगटोन नहीं बजेगा, सिंपली सा। यहाँ पे आप सिस्टम में देखिए, यहाँ पे बीप, कंट्री, ब्लू, ब्रीज, अलार्म क्लॉक, यहाँ पे हर प्रकार के आपको टोन्स मिल जाते हैं। तो आप सिंपली यहीं से अपना टोन्स चेंज कर सकते हैं, सेकंड सिम और फर्स्ट सिम दोनों का। तो ठीक है, तो यहाँ पे हो गया। और यहाँ पे अपना सिंगल सिम सेटिंग्स जो है ऑन कर दीजिएगा ताकि एक ही टोन दोनों सिम पे बजे। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए फ़ोन रिंगटोन हो गया। मैसेज जो रिसीव होता है उसका मैं रिंगटोन दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैसेज रिंगटोन में सब चीज़ वही है। सिंपली आपको तो सिंपली फ्रेंड आप यहाँ से भी अपना जो है मैसेज का जो टोन है वो चेंज कर सकते हैं। और यहाँ पे आप सिंगल सिम सेटिंग स्टार्ट कर दीजिएगा ताकि दोनों पे एक ही मैसेज आ सके एक ही टोन से। फिर उसके बाद कैलेंडर सेटिंग है वो भी वैसे ही लगा लीजिएगा, उसमें भी वही करना होता है। डिफ़ॉल्ट नोटिफिकेशन सेटिंग यह भी वैसे ही होता है, उसमें भी कुछ नहीं करना है। चलिए दोस्तों, तो आप लोग मुझे लगता है आप लोग अब सीख गए होंगे कि रिंगटोन कैसे सेट करते हैं। तो हम लोग अब मिलते हैं अगले वीडियो में। इसी के साथ आज का ये वीडियो ख़त्म होता है। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।